तो हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके जो कीबोर्ड पर साउंड आता है उसको बंद कैसे करें। ये देखिए, मेरे कीबोर्ड पर साउंड आ रहा है। अगर मैं कुछ भी चीज़ टाइप कर रहा हूँ तो उसका साउंड आ रहा है। इस समस्या को बंद करने के लिए मैं आज आपको बताऊँगा कि कीबोर्ड का साउंड बंद कैसे करें। तो आपको सेटिंग पर जाना पड़ेगा, मोबाइल सेटिंग पर। मैं डायरेक्ट यहाँ से सेटिंग पर चला जाता हूँ। यहाँ पर एरो, यहाँ पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करता हूँ मैं। यहाँ पर देखिए प्रीफरेंस लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए हमारे पास ऑप्शन आ चुके हैं। यहाँ पर है साउंड ऑन की प्रेस, तो इसको हमें बंद कर देना है। इसको बंद करने के बाद हम अब वापस से आते हैं। अब मैं टाइप करके देखता हूँ हमारा साउंड जो है वो बंद हुआ कि नहीं। ये देखिए दोस्तों, हमारा साउंड बंद हो चुका है। आप भी इसी तरह कीबोर्ड पर साउंड जो आता है उसे बंद कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।